हाँ जी मित्रों, आप गए एसी सर्विस करने वास्ते तो एसी ਨੂੰ ऑन करके वेख्या ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ गैस बिल्कुल भी नहीं सी ते की कारण सी दिखाने वीडियो ਵਿੱਚ। अजकल जी समस्या लीकेज की आ रही आ वो एसी के इनडोर लीक होने की समस्या आ रही है। ये जोड़े जू होंगे है वो लीक हो जाते हैं तो इस एसी के भी की है जू ये लीक सीगे। ना तो यदी ड्रेन पैप जी सीवरेज वगैरह सी, ना ही कोई कोले गोबर गैस वगैरह या कुछ कोई फार्म आ, ना ही कोई छप्पड़ा। फिर भी पता नहीं क्यों 22 नंबर ये गैस हैगी जोड़े वो लीक हो चुके हैं जू इस दे। कई वीर वीडियो पाते होंगे भी यदा जो गोबर गैस ना या मथेन गैस नाल लीक होंगे आ, वो कोई कारण सी। आप इसका की आ इनडोर उन्होंने खोल के नीचे ला के टाँके लावांगे। आप पहले इसके आप गैस सेव करके जी माड़ी मोटी गैस सी उसनों की आ फ्लेयर नट खोले इसके तो उस तो बाद की आप इनडोर नीचे उतार लिया बिल्कुल, तो ही यदा सही काम हो सकता सीगा। कस्टमर कहना नवा एसी आप नहीं लवा सकते, सो आप इसे की आ रिपेयर करांगे। ये जोड़े जूत आ वो की आप टाँके लावांगे। सो आप इनडोर आ जो नीचे उतारांगे सब तो पहला तो नीचे उतार के उसनों की आ प्रॉपर नहीं तो सर्विस हो जाएगा चंगी तरह। तो इनडोर आप जो कूलिंग कोयल आ वो खोल के आप चंगी तरह की आ सर्विस करांगे। देख सकते हो आप इनडोर नीचे उतार के इसका जोड़ा कूलिंग कोयल आ बाहर कढ़ लिया, सर्विस कर रहे हैं। तो उस तो बाद जोड़े जू लीक आ उन्होंने आप रेग मारना चंगी तरह पहला साफ करांगे तो जो ये उत्ते टाँका प्रॉपर लग जाए। देख सकते हो आप जोड़े सारे जू आ सारे उपर ही आप कॉपर का जोड़ा टाँका वो लगावे तो जो अगे कोई दिक्कत ना आए। सो ये पता नहीं की कारण आ गए अजकल जो एसी के इनडोर आ वो बहुत लीक हो रहा। कई कहें 32 नंबर या 410 गैस से ज़्यादा लीक होंगे आ, पर यह 22 नंबर गैस के सीगा तो भी ये लीक हो चुका। कोई सीवरेज पैप नहीं इसकी जी ड्रेन पैप होंगी आ, ना ही कोई गोबर गैस है कोले तो भी ये की आ लीक हो चुका है। ये हो सकता कोई मटीरियल च कमी हो या कोई होर भी कारण हो तो कमेंट करके जरूर दस्यो भी की कारण ये ज़्यादा लीक क्यों हो रहे है। जोड़े एसिया के इनडोर आ बहुत समस्या आ रही है, लगभग हरेक कंपनी की लीक हो रहा, कोई एक कंपनी के नहीं है। उस तो बाद आप रेगमार साफ करने तो बाद ये उपर की आप टाँके लावांगे प्रॉपर चंगी तरह फ्लक्स वगैरह लगा के तो जो दोबारा अपन कोई दिक्कत ना आए। तुम देख सकते आप जोड़े सारे जू आ सारे उपर ही टाँके लावांगे आप, कोई एक या दो च नहीं लाते। जोड़े नहीं लीक है उन्होंने उपर भी आप लावांगे तो जो अपन आने वाले समय में कोई समस्या ना आए। इस तरह आप इनडोर का जोड़ा कूलिंग कोयल बाहर कढ़ के चंगी तरह प्रॉपर टाँके ला सकते हैं। आप ज़्यादा यदा हल है भी आप इनडोर चेंज कर दिए तो या फिर यही हल है जे कस्टमर इनडोर नहीं चेंज करवा आप इस उपर टाँके लगा के उसका की आ काम चलता कर सकते हैं। हो सकता है एक दो सीन कढ़ जे तो हो सकता ना भी कढ़े, पहला भी गैस इसकी लीक हो सकती आ। आप टाँके की आ चंगी तरह एक बार प्रॉपर ला देंगे सारे तो उस तो बाद अपन की आ चैक भी करांगे। टाँके लाने तो बाद प्रैशर इस भरांगे जोड़ा प्रैशर पंप उस आप प्रैशर भर के तकरीबन आप 400 प्रैशर फिल कर दें तो उस तो बाद आप पानी के डबो के की आ चैक करांगे कूलिंग कोयल प्रॉपर तो पानी के सही पता लगूगा इसका। वैसे आप झग वगैरह ला के नहीं चैक कर सकते, तुम देख सकते हो आप पानी के पूरा प्रॉपर 400 प्रैशर इस फिल करके पानी डबो लिया तो जो अपन जे कोई टाँका लीक भी रहा तो अपन पता लग सके अगे तो गैस की आ लीक ना हो। इस तरह अपन पानी डबो के चैक कर सकते हैं। झग नाल की है हो सकता कई बार कोई आसे पासे रह जाए पर पानी के पूरी चंगी तरह ये चैक हो जाएगा। उस तो बाद आप इनडोर फिट करके कस्टमर से आप लगा दिता तो उस तो बाद आप वैक्यूम वगैरह करके ये की आ गैस फिल करांगे। तुम देख सकते हो 22 नंबर का केन इस उपर लग्या होया, ये पैनासोनिक का एसी है लगे लगभग 5-6 साल हो गए तो उस तो पहला नहीं समस्या आई तो इस बार इसकी की समस्या इनडोर लीक वाली
ਉਹ ਆ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਸ ਜਿਹੜੀ ਫਿਲ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਇਹਦਾ ਲਗਭਗ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵੈਸੇ ਤਾਂ 75-80 ਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਹੁੰਦੀ ਹੀ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੌਸਮ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਫਰਕ ਹੋਵੇ। ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਘੱਟ ਸੀਗਾ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਇਸ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਬੈਕ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ 50 ਦੇ ਲਗਭਗ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, 50-60 ਦੇ। ਸੋ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਦੇਖਣ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ। ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਕਰ ਲਓ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜੀ, ਅਤੇ ਘੰਟੀ ਵਾਲਾ ਬਟਨ ਦਬਾ ਲਓ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਸ਼ੇਅਰ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਜੀ। ਧੰਨਵਾਦ।